तुम खींच सकते हैं क्या? अरे सर मेरी ग्रेवल के साथ तो ले लिया। अभी पहाड़ हिल रहे हैं, पता नहीं हम वापस जाएंगे कि नहीं। जाएंगे साई, हम जरूर जाएंगे। मुझे तो डर लग रहा है भैया। एक पहाड़ हिलेगा तो हम घर नहीं हिल रहा है। यहाँ पे अर्थक्वेक बहुत कॉमन है। कितनी जोर से ना वो पत्थर भी यूं हिल रहा था। और नीचे लावा घूम रही है मिक्सी जैसे। लावा घूम रहा है। अच्छा, आई डोंट नो हिंदी। ओके, इट्स ओके। लावा घूम रहा है। हमें कैसे बताए लावा फीमेल है कि मेल है? क्या नहीं, कैसे क्लासिफाई कर रहे हो? लावा फीमेल है, सॉरी मेल है। थोड़ा वो रखो मुंह की तरफ। हाँ। एक्चुअली ये बोलने में आता है। अब लावा होता है या होती है, हाँ, उसने कोई कपड़ा तो पहन नहीं पहले रखा। बता, लावा होती है? होता है। ठीक है, लावा मेल है ये। जैसे ट्रक होता है, बस होती है। ठीक है, लावा मेल है ये तो डिसाइड हो गया। अभी नहीं हिल रहा ना। ब्यूटीफुल सनराइज देखिए। अभी मैं कांप रहा हूँ। मैं भी यार एक गॉगल के साथ रुक जा, मैं वेट कर रहा हूँ पोस्ट के लिए। अब कितने लंबे वीडियो बनाते हो तुम? कोई बात नहीं, ये है हमारा प्यारा नंदा। और ये साई ऐसे भी मेरे कपड़ों पे हाथ झाड़े हैं। ये साई है, ये साई का भाई है। ये बहुत टू है। ये टैटू है। सॉरी, कार्टून है। चले आप उस वाली पहाड़ी वाली से वहाँ से सनराइज की फोटो ले लेते हैं। नहीं, अब ये नहीं हिल रहे, तुम डरना मत, ठीक है? नाइक एक फोटो खींचो यार सनराइज। अभी वीडियो चल रहा है ना। नहीं, बंद कर। अरे मेरा एक फोटो खींचा, खड़े हो। अब क्या हो तो गया। तुम खींच सकते हैं क्या? अरे सर मेरी ग्रेवल के साथ तो ले लिया। अभी पहाड़ हिल रहे हैं, पता नहीं हम वापस जाएंगे कि नहीं। जाएंगे साई, हम जरूर जाएंगे। मुझे तो डर लग रहा है भैया। एक पहाड़ हिलेगा तो हम घर नहीं हिल रहा है। यहाँ पे अर्थक्वेक बहुत कॉमन है। कितनी जोर से ना वो पत्थर भी यूं हिल रहा था। और नीचे लावा घूम रही है मिक्सी जैसे। लावा घूम रहा है। अच्छा, आई डोंट नो हिंदी। ओके, इट्स ओके। लावा घूम रहा है। हमें कैसे बताए लावा फीमेल है कि मेल है? क्या? नहीं, कैसे क्लासिफाई कर रहे हो? लावा फीमेल है, सॉरी मेल है। थोड़ा वो रखो मुंह की तरफ। हाँ। एक्चुअली ये बोलने में आता है। अब लावा होता है या होती है, हाँ, उसने कोई कपड़ा तो पहन नहीं पहले रखा। बता, लावा होती है? होता है। ठीक है, लावा मेल है ये। जैसे ट्रक होता है, बस होती है। ठीक है, लावा मेल है ये तो डिसाइड हो गया। अभी नहीं हिल रहा ना। ब्यूटीफुल सनराइज देखिए। अभी मैं कांप रहा हूँ। मैं भी यार एक गॉगल के साथ रुक जा, मैं वेट कर रहा हूँ पोस्ट के लिए। अब कितने लंबे वीडियो बनाते हो तुम? कोई बात नहीं, ये है हमारा प्यारा नंदा। और ये साई ऐसे भी मेरे कपड़ों पे हाथ झाड़े हैं। ये साई है, ये साई का भाई है। ये बहुत टू है। ये टैटू है। सॉरी, कार्टून है। चले आप उस वाली पहाड़ी वाली से वहाँ से सनराइज की फोटो ले लेते हैं। नहीं, अब ये नहीं हिल रहे, तुम डरना मत, ठीक है? नाइक एक फोटो खींचो यार सनराइज। अभी वीडियो चल रहा है ना। नहीं, बंद कर। अरे मेरा एक फोटो खींचा, खड़े हो। अब क्या हो तो गया।